क्या होता है जब हम स्नीज करते हैं? क्या आप जानते हैं कि एक सिंपल स्नीज भी अप्रॉक्स 100 मील पर आवर की स्पीड से आती है। बहुत खराब आवाज होती है, पर एक्चुअली स्नीजिंग बॉडी का एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है जो हमें हेल्दी रखता है। जब हमारी नाक के नर्व सेल्स को कुछ इरिटेशन महसूस होती है, जो किसी बैक्टीरिया, डर्ट, डस्ट या फिर किसी पार्टिकल की वजह से होती है जो हमारी नाक में फंस जाते हैं, तब इंस्टेंटेनियसली हमारे नर्व्स ब्रेन को सिग्नल भेजते हैं जो कि हमारी बॉडी के दूसरे पार्ट्स को भी ट्रांसमिट होते हैं। हमारी बॉडी के एब्डोमिनल और चेस्ट मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होकर एक एयर का ब्लास्ट करते हैं। हमारी टंग मुंह के ऊपर सट जाती है, मुंह को पार्शियली खुला रखने के लिए, और फिर मुंह और नाक से जोर से हवा बाहर आती है और इस टाइम पर हमारी आईलिड्स पूरी तरह बंद होती हैं ताकि स्नीज करते समय आईज ओपन ना हो पाए।